47 दिन बाद एक बार फिर से पदयात्रा पर निकले चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने विपक्षी एकता की बैठक पर तंज कसा है। दलों के नेताओं के एक साथ बैठ जाने से आप कोई बहुत सशक्त राजनीतिक चुनौती नहीं पैदा कर सकते। आपने देखा 15 को यहाँ बैठक हुई और उसके बाद महाराष्ट्र में क्या हो रहा है, दूसरे राज्यों से भी कुछ छुटपुट खबरें आ रही हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि जब तक आपके पास कोई ठोस मुद्दा न हो जिससे जनता का फायदा हो सकता है, तब तक ऐसे मिलने और बैठने का कोई फायदा नहीं है।